वेलकम टू किचन विद सना। प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाजमन बेल आइकन दबाइए ताकि हमारी हर नई आने वाली रेसिपी सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू किचन विद सना। आज हम मज़ेदार से आलू चिकन के कबाब बना रहे हैं। इजी और आसान तरीका हम आपको बताएंगे। 750 ग्राम हमने ये बोनलेस चिकन लिए हैं, साथ हमने कुछ ये नेक के पीस लिए हैं। बोन के साथ फ्लेवर बहुत अच्छा सा आएगा। ये देखें, ये सारा हमने बोनलेस लिया है। ये 3 से 4 पीस हमने नेक के लिए हैं। हाफ केजी हमारे पास आलू है। 1 टेबलस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टेबलस्पून काली मिर्च पाउडर फ्रेश, 1 टेबलस्पून नमक हमने 1 टेबलस्पून लिया है। हाफ हम डालेंगे आलू बॉईल करते हुए और हाफ टेबलस्पून हम डालेंगे जब चिकन को हम बॉईल करेंगे। 1 टेबलस्पून हमारे पास जीरा है। ये तेज़पात के 2 पत्ते हमने लिए हैं और ये चेडर चीज़ है, हाफ पैकेट। एक कढ़ाई हमने ले ली है, इसमें हमने ये बोनलेस चिकन डाल दिए, साथ में हमने ये मसाले भी डाल दिए। 1 गिलास भर के हमने पानी का डाल दिया। इसके अलावा हमने इसमें कुछ भी नहीं डाला और प्लेट देके इसे गलने के लिए रख देते हैं। पानी हमने चिकन में ये पानी हमने ड्राई करना है, इसलिए सिर्फ हमने 1 गिलास पानी डाला है। 10 मिनट के लिए हमने मीडियम आंच पे इसे कवर करके चिकन को रख दिया है। पानी हमने ये जो डाला है 1 गिलास, ये हमने चिकन में ही ड्राई करना है, पानी को गिराना नहीं। ये हाफ केजी हमने आलू भर के, ये देखिए एक बर्तन में भर के पानी इतना डालेंगे कि आलूओं के ऊपर तक आ जाए। और इसमें हमने हाफ टी स्पून नमक डाल दिया, हाफ टी स्पून हमने चिकन के साथ डाल दिया था। इसे हम तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए कवर करके रख रहे हैं। मीडियम आंच पे हम रखेंगे, आंच को तेज़ नहीं रखेंगे। हमेशा लाइट आंच पे आलू बहुत अच्छे बॉईल होते हैं। दस से 15 मिनट हो चुके हैं चिकन को मीडियम आंच पे रखे हुए। ये आप देख सकते हैं चिकन काफ़ी हद तक गल चुकी है। अब ये जो पानी है, इसमें थोड़ा सा इसमें पानी है, इसे हम आंच तेज़ करके इसे ड्राई कर लेते हैं। चिकन का पानी बिल्कुल ड्राई हो चुका है। ये देखें, बिल्कुल ये ड्राई हो गई है। अब इसमें बिल्कुल पानी नहीं है। अब हम इसके ठंडा होने का वेट करते हैं। अब जब ये ठंडी होगी तो फिर हम इसके रेशे करेंगे। चिकन हमारी ठंडी हो चुकी है। अब इस तरह हाथ के साथ ये देखिए हम सारे इसके रेशे कर रहे हैं। चिकन में बहुत ही मज़ेदार सा फ्लेवर, जो हमने सारे मसाले डाले हैं, ये सारा फ्लेवर आ चुका है। ऐसे हम सारे चिकन के रेशे कर लेते हैं। आलू भी बॉईल हो चुके हैं। अब आलूओं के ठंडा होने पे हम इन्हें मैश करेंगे। ऐसे हमने एक बड़ा बाउल ले लिया, इसमें हमने चिकन डाल दिए। मैश आलू भी डाल दिए। ये हमने चेडर चीज़ भी डाल दी है। पुदीना और धनिया भी डाल दिया। प्याज भी, रेगुलर प्याज भी डाल दिया हमने, ग्रीन प्याज भी हमने डाल दिया। 1 लेमन का जूस भी चला गया इसमें। चॉप हरी मिर्चें भी डाल दी हैं हमने, चाट मसाला भी डाल दिया। ये सारा कुछ हम मिक्स करते हैं। अमेज़े को हमने अच्छी तरह मिक्स कर दिया। इस स्टेज पे एक कबाब बना के नमक मिर्च हम टेस्ट कर लेंगे। अगर कम ज़्यादा करनी हो तो हम कर सकते हैं इस स्टेज पे। अब हम कबाब बनाते हैं। हाथों को पहले हम थोड़ा सा चिकना करेंगे, घी लगाएंगे, फिर हम ऐसे थोड़ा सा अमेज़ा अपने हाथ में लेंगे
बड़े इजीली ये कबाब बन जाते हैं। ये देखिए जी, ऐसे हम सारे कबाब तैयार कर लेते हैं। ये हमने डिश में थोड़ा सा घी लगाया है, इसे थोड़ा सा हमने चिकनाई वाला किया है ताकि कबाब बिल्कुल इसके साथ चिपक ना जाएं। अब हम इसमें सारे कबाब लगाते हैं। इस तरीके से हमने सारे कबाब रेडी कर लिए। ऐसे हमने सारे कबाब बना लिए। अब हमने एक प्लेट क्रम्स लिए हैं, 1 से 2 अंडे लेंगे। अंडे को हम अच्छी तरह फेंट लेते हैं। ऐसे हम एक कबाब लेंगे, इसे अच्छी तरह हम अंडे में डिप करेंगे और फिर हम इस पे क्रम्स लगाएंगे। ये देखिए, अब हम फ्राई करते हैं। एक पैन हमने ले लिया है, इसमें हमने 5 से 6 टेबलस्पून ऑयल के डाल दिए और ऑयल को हमने गरम किया है, मुनासिब गरम किया है, ना बहुत ज़्यादा और ना बहुत कम। अब ऐसे हम कबाब इसमें रख देंगे। ऐसे ही हम सारे कबाब पे ब्रेड क्रम्स और अंडा लगा के ऐसे फ्राई करेंगे। आलू भी हमारे बिल्कुल रेडी हैं और चिकन भी तैयार है, इसलिए इसमें गलाने वाली कोई चीज़ नहीं। हम आंच को बहुत आहिस्ता नहीं रखेंगे, मीडियम आंच पे हम ये कबाब फ्राई करेंगे जब तक कि इनका कलर गोल्डन आ जाए। कबाब के दोनों साइड पे गोल्डन कलर आ चुका है, बिल्कुल रेडी हैं हमारे कबाब। अब हमें इनको डिश आउट करते हैं। मज़ेदार से कबाब हमारे तैयार हैं। चाहे आप इन्हें बच्चों को टिफ़िन में दें या मेहमानों के आगे सर्व करें, टी टाइम में खाएं चाय के साथ, बहुत ही लजीज हैं। कमेंट्स में हमें बताइएगा ये कबाब बना के ट्राई करके कि आपको ये कबाब कैसे लगे हैं। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारी रेसिपी को शेयर भी कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।